हेलो बच्चों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ABC किडो राइम्स। बच्चों, आज के वीडियो में हम सीखेंगे फोनिक साउंड ऑफ हिंदी स्वरमाला इन इंग्लिश। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इसका इंग्लिश में फोनिक साउंड होता है ए। इसका इंग्लिश में फोनिक साउंड होता है डबल ए। इसका इंग्लिश में फोनिक साउंड होता है आई। बड़ी ई। इसका इंग्लिश में फोनिक साउंड होता है डबल ई। इसका इंग्लिश में फोनिक साउंड होता है यू। बड़ा ओ। इसका इंग्लिश में फोनिक साउंड होता है डबल ओ। री। इसका इंग्लिश में फोनिक साउंड होता है आर आई। ए। इसका इंग्लिश में फोनिक साउंड होता है ई। इसका इंग्लिश में फोनिक साउंड होता है ए आई। ओ। इसका इंग्लिश में फोनिक साउंड होता है ओ। इसका इंग्लिश में फोनिक साउंड होता है ए यू। अंग। इसका इंग्लिश में फोनिक साउंड होता है ए एन। इसका इंग्लिश में फोनिक साउंड होता है ए एच। थैंक्स फॉर वॉचिंग। सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर।